वैसे तो ओरछा में बहुत रिजॉर्ट्स हैं, बट आई चोज टू स्टे इन दिस ब्यूटीफुल होम स्टे। बेटवा नदी के किनारे और खेतों के बीच स्थित है ये प्यारा सा सिक्लूडेड सा होम स्टे चंदेरा कोठी। Rooms are spacious, comfortable and very tastefully done up. मैंने अपना यहाँ स्टे बहुत एंजॉय किया and I highly recommend this place.